चल चल चल, इसके पीछे जाएंगे भाई। क्या चप्पल में भाई, क्या 5 लाख रुपए कोटेशन बना के आगे कोई पुलिस चल। मैं उसको नहीं बोला, मैं इसको बोल रहा था, देखा कि नहीं पैर को। इसके पीछे जाएंगे, पीछे जाएंगे। नया लिया है हाँ या नहीं पी, नया नहीं लिया, टूट गया है, पीछे से टूटा हुआ है देखो। वैसे नॉर्मल फटीचर हालत में थी तो वाट रख जाती अबे थी। तू तो अच्छा बाइक भी बोल सकता था भाई। क्या उसको क्या पता चल रहा है? 350 का है बोला, बोलता। तो मेरे को अपग्रेड करना है। भाई वो क्या करना चाहता है वो आदमी? हाँ हाँ अबे नहीं, लेकिन वो फेक रहे टाइप का लगता है भाई, क्या हाँ वो भी है। बाइक के साथ फोटो है, चालू करके ना, चालू करके। और वो अबे उसको नहीं देखा, वो फ्लैक्स भी किया हमारा ओरिजिनल शोरूम है, बाकी डुप्लीकेट है। अभी नहीं, लेकिन पता है अगर वैसे करते ना तो एकदम उन लोग को लगता है कि फेंक रहा है या फिर ज़्यादा अजीब आदमी है टाइप का। अरे ठीक है ना, अरे सच बताओ ना, हम लोग सही बात की, जो है वो है, बस थोड़ा। हर जगह देखा जाए तो एकदम प्यार से बात किए लोग। GoPro को पैसा है ना? पता नहीं भाई। हाँ हाँ क्या पता। भाई इसका पैर रखने का तो देख दे, कसम से, मतलब कसम से भाई, ऐसे कौन चलाता है? यहाँ ही रख रहे भाई, छोड़।